हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि ओप्पो मोबाइल में व्हाट्सएप का साउंड नहीं आ रहा है या वॉल्यूम वाली बटन दबाने पर आ रहा है तो कैसे सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है, फिर थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऐप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब जहाँ पर सभी ऐप्स रहते हैं उस सेटिंग में आ जाएंगे, इसी सेटिंग्स में आना है और अब नीचे आकर व्हाट्सएप वाले ऐप को खोजना है। तो यहाँ पर व्हाट्सएप, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा फोर्स स्टॉप का, इस पर क्लिक करना है और फोर्स स्टॉप कर देना है। इतना करने के बाद अब यहाँ पर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर क्लियर कैश का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है और ऐसा करने से कुछ डिलीट भी नहीं होगा। फिर वापस आना है होम स्क्रीन पर। तो गाइस आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ से आसान भी है। देखिए व्हाट्सएप पर कुछ सेकंड के लिए टच करके रखना है, लॉन्ग प्रेस करना है तो यहाँ पर ऐप इन्फो का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करना है। फिर इस सेटिंग में आ जाएंगे। अब यहाँ से फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर सकते हैं, देखिए मैंने अभी किया है। फिर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज पर क्लिक करके क्लियर कैच भी कर सकते हैं। तो जैसे ही इतना कर लेंगे, अब अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। फिर आप व्हाट्सएप को ओपन करके स्टेटस प्ले कर सकते हैं। तो गाइस इस तरीके से आपकी भी प्रॉब्लम सही हो जाएगी। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।